हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे विंडो की कुछ शॉर्टकट्स कीज़। तो आप विंडो एम विंडो एम को प्रेस करते हो तो आपकी फ़ाइल हाइड हो जाती है। एंड विंडो आर प्रेस करने पर आपका रन बार खुल जाता है। एंड विंडो एस से आपकी सर्च बार खुल जाता है। एंड विंडो यू से आपका एज ऑफ एक्शन सेंटर ओपन हो जाता है, ये देखिए। एंड विंडो कॉमा दबाने पर आपकी फ़ाइल हाइड हो जाती है, ये देखिए, ये विंडो प्लस कॉमा। सो गाइस, वीडियो अच्छी लगी होगी ना? अच्छी लगी हो ना? अरे यारो प्लीज़ कमेंट तो कर ही दो। ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स सीखने के लिए देव टेक डेवलपमेंट को सब्सक्राइब कीजिए।